Hello everyone, I'm on this side, your yoga and fitness trainer. Hope you all are doing great. आज हम लोग 10 minutes full body workout cover करने वाले हैं. अगर आप मेरे चैनल पे नए हो तो do subscribe my channel and press that bell icon so that you'll get notification for upcoming videos. So now let's get start today's video. किसी भी वर्कआउट से पहले जो सबसे ज्यादा इम्पोर्टेंट चीज होती है वो होता है वार्म अप. के लिए मैंने अलग से वीडियो बना रखी है. अगर अभी तक आपने वो वीडियो नहीं देखी है प्लीज गो टू दैट वीडियो. आफ्टर गेटिंग प्रॉपर वार्म अप कम टू दिस वीडियो एंड नाउ विल स्टार्ट आवर वर्कआउट. आई एम अज्यूमिंग कि आप सब लोग यहाँ पे थोड़ा सा एक्टिवनेस के लिए आए हो. तो दिस इज नॉट प्रॉपर योगा सेशन, दिस इज वर्कआउट. सो let's start. First, you will do 20 times jumping. Do light side jumping. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop. Now, we'll do short jacks without jumping. For that, take a right leg out and both hands up. Like this. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Now stop. Relax for 5 seconds and we will repeat same with the opposite. Now let's start with the opposite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop. Relax for 10 seconds. After 10 seconds, we will repeat same exercise again. Let's start for the round number 2. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Stop. We'll relax for 5 seconds. And now we'll do same with opposite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Now, 20 seconds rest. Just relax for 20 seconds. Take your hands behind your neck like this. Now bend from a knee. Slightly bend from a knee. Now breathe in center. Breathe outside. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Come up. Straight your knees and take your hands down. Relax for 10 seconds and then we'll repeat same exercise. Now again, bend from a knee first. Take your hands behind your neck. Now start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Come up, take your hands down. Now, again, 20 second rest. अगर आप बिल्कुल ही beginner level से शुरू कर रहे हो तो आप तो थोड़ा ज्यादा rest ले सकते हो. हर एक एक्सरसाइज के बाद में 30 सेकेंड का रेस्ट आप ले सकते हो, उसमें कोई इशू नहीं है. लेकिन अगर आप थोड़ा सा एक्टिव कर सकते हो तो 20 सेकेंड और 10 सेकेंड से ज्यादा रेस्ट नहीं लेना. योर आर्म्स इन फ्रंट ऑफ योर शोल्डर लाइक दिस एट अ शोल्डर लेवल. नाउ लिफ्ट योर राइट नी अप एंड टच योर लेफ्ट एल्बो एंड डू ब्रीद आउट. स्क्वीज योर स्टमक मसल्स. स्टार्ट. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Take your hands down. Now, 10 second rest. Just relax for 10 seconds. थोड़ा सा rest लोगे क्योंकि आप बिल्कुल beginner level से कर रहे हो. Now, again, take your both hands up. Touch your knee to elbow. Start. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Relax. Take your hands down. 20 seconds or 30 seconds rest. So, अभी next exercise हम लोग करेंगे burpee. उसके लिए आपको mat के corner पे जाना है. Now, like this. Take your hands up. Now, take your hand down. Get back. Come in plank position. Step forward and come up. Third one, take your hands up, down,
back, get back, plank position, getting, and come up. Fourth one, take your hands up, down, right leg back, left leg back, plank, right leg forward, left leg forward, and come up. Fifth one, take your hands up, now down, take your right leg back, left leg back, plank position, right leg forward, left leg forward, and come up. करने से आपको थोड़ी सी सांस लेनी शुरू हो जाएगी एंड ये बहुत अच्छा है अगर आप इस लेवल का वर्कआउट कर रहे हो डेली 15 मिनट्स लगा रहे हो तो आपको डेफिनेटली बहुत जल्दी रिजल्ट मिलने वाले आफ्टर 10 सेकंड और 15 सेकंड मैक्सिमम 30 सेकंड यू विल रिपीट इट अगेन सो नाउ नंबर 2 अगेन टेक अ हैंड्स अप डाउन गेट बैक फुल प्लैंक पोजीशन Getting, come up. Up, down, get back, getting, come up. Third one, up, down, get back, getting. Fourth one, up, down, get back, plank position, getting. Hands up, down, Get back, in, and out. Relax. Now, 10 second rest. Now, coming resting stance. This is Vajrasana. आप इस stance में 30 second rest करोगे, उसका will do mountain climbers. So now, first, come in this position. जब भी push-up position में आ रहे हो, first come in cat paw position. Your hands should be below your shoulder. Check your position first. Now, take your leg back. This is perfect push-up position or plank position. Now from here, take your right knee forward and breathe out. 1 2 3 4 5 6 Look straight. 7 8 9 10 Take your knees down and relax. 20 seconds rest. एक्सरसाइज करते हैं उनको सर्वाइकल का इशू क्यों आता है उसका एक रीजन होता है रॉन्ग एक्सरसाइज पोस्चर आपको ये चीज बहुत ध्यान में रखनी है कि जब भी आप पुशअप पोजीशन कर रहे हो आपको सामने देखना है नीचे देखोगे तो नेक का एंगल गड़बड़ होएगा तो सर्वाइकल का इशू आपको आने ही वाला है सो फॉर दैट चेक योर पोजीशन योर हैंड शुड बी बिलो योर शोल्डर एंड टेक अ लेग स्ट्रेच ताकि आपका बैक स्ट्रेट है ये पुशअप पोजीशन नहीं होती है ये पुशअप पोजीशन नहीं होती है आपको परफेक्ट पोस्चर मेंटेन करना है और इस पोजीशन में अगर आप इस पोजीशन में क्लाइंबर्स कर रहे हो हेड डाउन करके तो आपको ज्यादा चांसेस है कि सर्वाइकल का इशू होने वाला है और ये आपकी अपनी गलती की वजह से होगा तो इस चीज को ध्यान रखना है जब भी पुशअप पोजीशन में कुछ भी कर रहे हो सामने देखना है लुक स्ट्रेट जब भी आप एक्सरसाइज कर रहे हो आपको ध्यान खुद रखना है कि आपका पोस्चर सही होना चाहिए तो मैं आपको बता रही हूँ कि आप कौन सी गलतियां नहीं कर रहे हैं मूव ऑन टू सेकंड राउंड Again, coming cat paw posture, look straight, your head should be up like this. Now take your right leg back, left leg back. Take your right leg. From here, take your right knee forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, and 10. Take your knees down and relax. दिस इज कंपाउंड एक्सरसाइज मेरी टर्म में जब भी आप एक्सरसाइज कर रहे हो आपको अपने शोल्डर को जरूर ट्रेन करना है आई एम नॉट ए जिम ट्रेनर मतलब मैं सच कभी भी टिपिकली जिमिंग में नहीं गई हूँ लेकिन एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट है कि आपके पास आपकी शोल्डर स्ट्रेंथ होनी चाहिए यू मस्ट हैव गुड शोल्डर स्ट्रेंथ आप मेल हो आप फीमेल हो आप ओल्ड एज में हो आप छोटे बच्चे हो अगर आप एक्सरसाइज कर रहे हो सिर्फ पतले होने के लिए एक्स्ट्रा बॉडी वेट लूज करने के लिए उसका कोई फायदा नहीं मैं हमेशा ये चीज बोलती हूँ जब भी आप फिटनेस की तरफ जा रहे हो आपका रीजन होना चाहिए गुड हेल्थ गुड लुक्स सेकेंडरी है गुड हेल्थ आएगी गुड लुक्स अपने आप आ जाएगी क्योंकि हेल्थ के साथ लुक्स वो बोलते हैं ना कि ब्यूटी अंदर से आती है तो अगर आपकी हेल्थ की अच्छी नहीं है आप एक प्रॉपर टोन्ड अप बॉडी का भी यूज नहीं कर पाओगे तो सबसे इम्पोर्टेंट चीज है कि आपको अपनी हेल्थ पे फोकस करना है देन यू कैन फोकस अनदर थिंग और वो बाय प्रोडक्ट होते हैं यू डोंट नीड टू फोकस अपॉन दैट अगर आप एक सही लाइन में चल रहे हो तो आपको सेकेंडरी प्रोडक्ट उसके साथ में मिल जाते हैं सो ये चीज आपको ध्यान रखनी है एंड अभी मैं तो मोस्टली
इंडियन सोसाइटी या फिर कहीं पे गर्ल्स का बोलो कि उन्हें लाइक दे आर नॉट यूज टू डू पुशअप्स एंड ऑल, बट मेरी ट्रेनिंग में एक चीज कंपल्सरी है कि जब भी आप एक्सरसाइज कर रहे हो पुशअप को आपको मिस नहीं करना है किसी भी फॉर्म में, आपको शोल्डर स्ट्रेंथ की एक्सरसाइज करनी है। इवन योगा में बहुत सारे पोस्चर है लाइक कोबरा पोज, चक्र आसन, ऐसे बहुत सारे आसन है जिनमें शोल्डर स्ट्रेंथ का यूज होता है। तो आप ये मान सकते हो शोल्डर स्ट्रेंथ सच में इंपॉर्टेंट है आपके एक नॉर्मल हेल्दी लाइफ स्टाइल के लिए। That's why I covered this exercise in form of push-up or plank position. So now next we'll do stomach. Stomach exercise. I knew आप सब लोगों को पता है stomach कम करना है, crunches करो, but ऐसे बिल्कुल भी नहीं है। आप बिना crunches के भी बिल्कुल flat stomach पा सकते हो। इसलिए कुछ भी नहीं कि आप अगर crunches नहीं करोगे तो ऐसी compound exercise होती है जिसमें आप बहुत सारे like आप अपने proper stomach को target करते हो। Not only center one, you will cover your side stomach. जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप सेंटर को क्लोज करोगे, अगर आप सेंटर को टारगेट करोगे तो यूजुअली मोस्ट ऑफ द पीपल डू क्रंचेस, और वो साइड से अच्छे अच्छे से मतलब वो उतना ज़्यादा बेनिफिशियल नहीं होता जितना कि आपके लिए कंपाउंड एक्सरसाइज करनी होती है। सो नाउ अभी हम करेंगे स्टमक। फॉर दैट टेक योर एल्बोज डाउन, इस पोजिशन में आना है फर्स्ट, और टेक योर एल्बोज डाउन। Now come in this position, take the elbow down, both elbows down like this. Look up. हमेशा ध्यान रखना cervical का issue आएगा अगर ऐसे करते हो तो। Now first take the chin up, look up. Now from here straight up both legs. Now do breathing, take the leg up, breathe out, down. Breathing up, breathe out, down. Breathing, breathe out. 10 reps. टू सेट्स। ध्यान रखना नेक का पोस्चर सही होना चाहिए और बॉडी वेट एल्बो पे है, इससे हम लोग कंपाउंड स्टमक को टारगेट कर रहे हैं। हम अपर स्टमक को भी टारगेट कर रहे हैं और लोअर को भी। नाउ लेट्स स्टार्ट कंपाउंड एक्सरसाइज। स्टार्ट 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 होते ही यू कैन लाई डाउन, रिलैक्स। 10 सेकेंड रेस्ट, जस्ट हैव अ फोकस ऑन योर ब्रीदिंग। सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट चीज होती है योगा में या जैसे भी वर्कआउट में ब्रीदिंग। अभी आपको ब्रीदिंग पे फोकस करना है, जस्ट हैव अ नॉर्मल ब्रीदिंग। आफ्टर 10 सेकेंड जस्ट कम अप अगेन, कम ओवर योर एल्बोस। नाउ लिफ्ट योर लेग अप, ब्रीदिंग अप, breathe out, down, 2 up, down, 3, 4, keep your knee straight, अगर ये करोगे कोई फायदा नहीं, straight, किसी भी level पे लेके आ सकते हो straight, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, relax. That's all, 15 minutes workout. That's all. We are done with 15 minutes workout. ये सिंपल सी 5 एक्सरसाइज है जिसमें हमने पूरी बॉडी को टारगेट किया है। लेग्स हो, साइड्स हो, शोल्डर हो, बैक हो, हमने सब कुछ इसमें कवर कर लिया है। अगर आप डेली अगर आप लाइक अगर आपके पास टाइम नहीं है कि आप एक घंटा नहीं दे सकते हो तो जस्ट कीप इट 15 minutes. 15 मिनट्स निकालो अपने टाइम टेबल में से कहीं से भी, तो स्टार्ट प्रैक्टिसिंग इट, देन आपको खुद फील होगा कि कुछ डिफरेंस दिखना शुरू हो गया है। अगर आप इस चैनल पे नए हो तो डू सब्सक्राइब माय चैनल नाउ एंड प्रेस दैट बेल आइकन सो दैट यू विल गेट नोटिफिकेशन फॉर अपकमिंग वीडियोस। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो जस्ट गिव अस थम्स अप, एक लाइक मांग रही हूँ, एक लाइक दे दो अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो, एंड स्टे कनेक्टेड विद मी फॉर मोर सच वर्कआउट videos. Follow me on Instagram. My user ID is mandeep.rajput.75 and you can join my live classes also. Just let me know in the comment section that you want to join, and also for today's video. Catch you soon in the next video. Bye bye.